بسم الله الرحمن الرحيم القرآن حياتي The Quran is my life, the way to connect with Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani wajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbish rahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair wa bika nasta'in ya fattah. Rabbi zidni 'ilma Allahumma faqqihna fid din. Amin ya rabbal alamin. Chale inshallah aaj surat al-fatiha uske ahkamat dekhte pehle inshallah. Okay, dekhiye screen pe aapko nazar aa raha hoga yahan par. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ جو ہے تسمیہ جو کہ سورۃ الفاتحہ کی آیت نمبر ایک ہے الحمدللہ یہ ہمارا ہو گیا پھر اس کے بعد الحمد اس میں کوئی بھی جو ہے وہ بھاری حرف نہیں ہے بہت لائٹ ہے سب کو ہلکا پڑھا جائے گا بس ہم کو یہ خیال رکھنا ہے اس میں کہ ال ایسا نہیں ہونا چاہیے یعنی بالکل لام پہ قلقلہ نہیں ہونا چاہیے الحمدو ہم ہم ایسا نہیں کرنا اس کو الحمدو یعنی ساکن جو قلقلہ والے حرف نہیں ہیں اس پر قلقلہ نہیں ہونا چاہیے تو الحمدو یہ اس کا خیال رکھنا ہے کہ ہم نہیں کہنا اس کو ہم کہنا ہے پھر للہ یہاں پر لفظ جلالہ ہے وہ اس کا لام جو ہے وہ مرقق پڑھا جائے گا مرقق یعنی ہلکا پڑھا جائے گا باریک پڑھا جائے گا کیوں کیونکہ اس سے پہلے لی آیا ہے یعنی کسرہ آیا ہے زیر رہے گا تو لفظ جلالہ کا لام جو ہے وہ باریک پڑھا جائے گا الحمدللہ للہ اور جو لام لفظ جلالہ ہے کھڑا زبر ہے اس لیے اس کو ٹو کاؤنٹس دیں گے ہم لوگ پھر را لکھیے را کو موٹا پڑھا جائے گا مخفم مفخم یعنی موٹا پڑھا جائے گا حروف مستعالیہ تو نہیں ہے را لیکن ایکسیپشن کیس میں آتا ہے یہ کہ اگر را کے اوپر فتحہ یعنی زبر یا دوامہ یعنی پیش ہو تو وہ موٹا پڑھا جائے گا اس کو ہم لوگ رب العالمین ایسے نہیں کریں گے اس سے ربی موٹا پڑھنا ہے یعنی آپ کو منہ بھر کے پڑھنا ہے ربی اور اس میں ہلکی سی تکرار آئے گی ہلکا سا بہت ربی ایسے نہیں کرنا ہے ربی ہلکے سی تکرار کے ساتھ پھر ربل بل بل ایسا قلقلہ نہیں کرنا ہے ربل جب تک دیکھیں اگر آپ چاہتی ہیں کہ قلقلہ کے علاوہ جو حروف ہے اس پر جو ہے اگر آپ کے قلقلہ نہ ہو تو بہت سمپل سی ایک رول کو یاد رکھیے کہ جب تک آپ کو ساکن والے حرف کے مخرج سے ہٹنا نہیں ہے جب تک کہ آپ اگلے حرف کے مخرج کو نہ نکال لیں فار ایگزامپل آئین ہے نا تو ربل جب آپ ال بل کہیں گے نا دیکھیں آپ کی زبان ہے نا اوپر کے جو تالو ہے نا وہاں پہ دانتوں کے جڑ کے پاس جو ہے وہ چپکی ہوئی رہے گی ربل بل ٹھیک ہے وہاں چپکی ہوئی ہے اب آپ اپنی زبان کو وہاں سے مت ہٹائیے جب تک کہ آپ آئین کی آواز نہ نکال لیں رب العالمین یہاں پہ ٹو کاؤنٹ جو ہے نا کیونکہ کھڑا زبر ہے لام ہلکا پڑا جائے گا اور میم کے ساتھ یا مت دیا ہے اس لیے اس کو ٹو کاؤنٹ دیں گے کس صورت میں اگر آپ کنٹینیو کر رہی ہیں رب العالمین العالمین الرحمن الرحیم اگر آپ وصلن پڑھ رہی ہیں وصلن یعنی اگر آپ ملا کر پڑھ رہی ہیں اگلی آئے سے تو حروف مدیہ میم یا مدیہ جو ہے اس کو ٹو کاؤنٹ دیں گے ٹھیک ہے اگر آپ رک رہی ہیں آیت پر اسی آیت پر رک رہی ہیں تو یہاں پر لکھے حروف مدیہ میم کے ساتھ جو یا مدیہ آیا ہے اس کو آپ چار سے چھ کاؤنٹ دے کے رک سکتی ہیں یہ ڈیپینڈ کرتا ہے قاری پر جو پڑھ رہا ہے اس کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے وہ کتنا اس کو کھینچتا ہے کتنا الانگیٹ کرتا ہے تو ہم فور کاؤنٹس لکھ لیتے ہیں یہاں پر وقفن وقفن یعنی رکنے کی صورت میں فور کاؤنٹ آپ کو دینا ہے یہاں پر رب العالمین مین دیکھیں میم کے ساتھ یہاں پہ نون کی آواز نہیں آنی چاہیے مین نون آخر میں ہے تو نون ساکن کر کے نون کی آواز کو اچھے سے واضح کرنا ہے چلے ٹھیک ہے
आयत नंबर 3 देखते हैं. और अब देखिए यहाँ पर ये हमजतुल वस्ल आया है. हमजतुल वस्ल यानी कि ये अलिफ लाम जो रहता है ना, तो अलिफ लाम के साथ जो यहाँ पर शुरू में हमको अलिफ दिख रहा है, यहाँ पर कुछ नहीं है ना, लेकिन ये रूल मैंने आपको बताया हमजतुल वस्ल का, कि अगर कोई वर्ड अलिफ लाम से शुरू हो रहा है तो कंपलसरी हम यहाँ पर जो अलिफ खाली है इसके ऊपर जबर लगाएंगे, कंपलसरी. ठीक है, हमजतुल वस्ल के 3 रूल्स हैं, उसमें से एक रूल ये है कि अगर कोई वर्ड है उस पर अगर अलिफ लाम है शुरू में और अलिफ के ऊपर कोई हरकत नहीं है तो हम कंपलसरी जबर लगा के पढ़ेंगे अगर हम उससे शुरुआत कर रहे हैं तो. फॉर एग्जाम्पल जैसे इसको पढ़ेंगे हम, यहाँ लिखिए रॉ को मोटा पढ़ा जाएगा और मोटा करते हुए हम हा में उसको मर्ज करेंगे क्योंकि साकिन है. अर्रह अर्रह, ठीक है, अर्रहमा. मीम पर 2 हरकत दीजिए और मीम को नून के साथ बिल्कुल मर्ज नहीं करेंगे. ये आयत हम ऊपर तस्मिया में भी देख चुके. अर्रहमानिर्रहीम, हीम, ओके, रहीम. अब देखिए यहाँ पर भी वही सेम रूल हर जगह अप्लाई होगा, मैं आपको बार बार नहीं बोलूंगी, आप उसको लिख लीजिए. रुकने की सूरत में हीम 4 काउंट देना है और अगर आप कंटिन्यू कर रही है, फॉर एग्जाम्पल अर्रहमानिर्रहीम मालिक यौमिद्दीन, कंटिन्यू कर रहे हैं तो 2 काउंट फिर इसको या मदिया को, और कंटिन्यू नहीं कर रहे हैं तो 4 काउंट. चले ठीक है, यहाँ पर भी जो रॉ मुखफ्फम पढ़ा जाएगा. उसके बाद देखिए मीम को 2 हरकत देना है और इसको बहुत एहतियात से पढ़ना है, मालिक की, मालिक की. आप इसको मालिक की ऐसा खींचना नहीं है, मालिक की. वाव के साथ देखिए यहाँ पर आपको क्या देना है, लीन, वाव लीन है, यहाँ पर लीन वाव है तो यव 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 नहीं बोलेगा, यव यव ऐसा भारी नहीं करना है, इसको बहुत हल्का है. लीन, लीन का मतलब ही होता है सॉफ्ट, नर्म, तो इसको बहुत नरमी से पढ़ा जाएगा, हम इसको यौ ऐसा भारी नहीं कर सकते. यौ यौ आपके लिप्स वहां पर गोल होने चाहिए. फिर मीम को दाल में मर्ज करिए, मिद्दीन मिद्दीन. अगर आप रुक रही हैं तो आपको दीन में दाल के साथ जो है या मद्दी आया है तो उस मद को आपको 4 काउंट देना है. अगर आप रुक रही मालिकी यौमिद्दीन, ओके. अच्छा यहाँ पर देखिए कि इस पर भी आपको बहुत ज्यादा तवज्जो देनी है, इस पर इया का इया. अक्सर बहुत लोग गलती करते हैं इया का इया का इया का नहीं है वो. देखिए यहाँ पे तशदीद है, तशदीद का ये रूल है कि उसको 2 आवाज आनी ही चाहिए उसमें, ठीक है, इया का. और हमजा है, हमजा को तो वैसे भी बहुत यानी जोर देके और थोड़ा सा झटका देके पढ़ा जाता है, अगर आप उसको झटका देके नहीं पढ़ेंगे तो हमजा जो है वो स्पेल नहीं होगा. अब देखिए मैं आपको जो बोल रही हूँ, साकिन हर्फ पर आप चाहती हैं कि कलकला ना हो या गलती ना हो तो आप क्या करेंगी, उस मखरज से जब तक नहीं हटेंगे जब तक आप अगले हर्फ को ना निकाल लें, ना आइन वही रोक कर रखिए, आइन साकिन है वही हलक में ही आवाज को स्टप करिए, उसके बाद बा का मखरज जब तक नहीं निकालती हैं जब तक आपको उसी पर रहना, नबुदू. फिर जल्दी से आपको नेक्स्ट हरकत जो है वो निकाल, सॉरी नेक्स्ट हर्फ जो है वो निकालनी है. नबुदू बुदू बुदू ऐसे खींचना नहीं है बिल्कुल उसको, ओके. व इसको भी खींचना नहीं है, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन में हम्स की सिफत आपको देनी है, नस्तईन. देखिए नून साकिन है, नून की आवाज आपकी हल्की सी नाक नोजल पार्ट उसमें आएगा हल्का सा, नस्तईन ईन. और इसमें लोग गलती क्या करते पता आपको, तोईन कह देते, तोईन इट्स नॉट ए तो, ये ता है ता. और अपने लिप्स पर आप ध्यान दें कि जब भी आप हल्के हरूफ पढ़े ना, आपके जो ये लिप्स है आपके जो होंठ है वो फ्लैट होने चाहिए. फ्लैट मींस जैसे हम स्माइल करते हैं ना, हल्की सी स्माइल, बहुत दहाड़े मार के हंसने वाले नहीं, हल्की सी जो हम स्माइल देते हैं ना तो उसमें कैसे वो लिप्स हमारे थोड़े से फ्लैट रहते, वैसे
वइय्याका नस्तईन। ठीक है, यहाँ पर भी रुकने की सूरत में हमको फोर काउंट लेना है। ठीक है, चलिए आयत नंबर हम सिक्स पर आते हैं। देखिए, हाँ तो वैसे तो बहुत हल्का हर्फ है, लेकिन इसको सबसे ज्यादा ताकत लगती है पढ़ने में। तो आपको ई दिना नहीं करना है, ए, ए, ऐसे आपको महसूस, आपके सीने में महसूस होना चाहिए कि आप हाँ निकाल दिए। हाँ, एक है जो किसमें है, रोह रोह, और ये वाला हाँ आपको कैसे निकाले, ई ई, थोड़ा सा भारीपन आपके सीने में महसूस होना चाहिए। ठीक है, इह दीना, अक्सर लोग है ना जो हा को पढ़ते ही नहीं है। इह दीना फिरो आतल, इह दीना फ, नफ नफ, साथ पढ़ते वक्त देखिए इसमें आपको सफीर की सिफत भी देनी है, सफीर यानी सीटी की सिफत भी देनी है, प्लस आपको इसको भारी भी करना है। नफ नस, देखिए लिस फ्लैट नहीं होने चाहिए, नस नहीं तो सीन की आवाज आ जाएगी। आपको इसको भारी करना है, नफ। ठीक है, इहदीना सिरात, देखिए रा भी भारी पढ़ना है आपको, मोटा पढ़ना है। तो बहुत ही भारी लफ्ज है, बहुत हर्फ है, बहुत ही भारी। तो रा फौत और दौद, ये चार हर्फ ऐसे हैं कि इन एनी कंडीशन आप इस पर जबर रहने दो, जेर रहने दो, साकिन रहने दो, कुछ भी हरकत रहने दो, आपको इसको भारी ही पढ़ना है। बहुत भारी लेटर्स है ये चार। ठीक है, उसके बाद देखिए ता को लाम में मर्ज करिए, इहदीना सिरातल, सॉरी इहदीना सिरातल त्वल। देखिए यहाँ पे लाम को भारी नहीं करना, त्वल ऐसा लाम को भारी नहीं करना आपको, आपको सिर्फ ता को भारी करना है। त्वल के मीम पर आने से आएंगी जब जब आपको लाम के मखरज से हटना है। सिहो अतल मुस्तकीम, मुस। देखिए आपको स्वाद और सीन में फर्क महसूस हो रहा है। इहदीनफ नफ मुस मुस, जब मैं सीन कहती हूँ तो मेरे लिए फ्लैट रहते हैं, स्वाद कहती हूँ तो मैं अंदर से उसको भारी करती हूँ। और भारी करने का सबसे आसान तरीका क्या है, आपके जबान का एक स्टार्टिंग पॉइंट है, एक एंडिंग पॉइंट है ना, एंडिंग पॉइंट को आपको उठाना है, ऊपर की तरफ उठाना है, फौद फौद ऐसे। सिवो अतल, ठीक है, सिवो अतल मुस्तकी, इसको आपको हलक के करीब से निकालना है और जबान के बिल्कुल जो है वो आखिरी हिस्सा है वहां से आपको निकालना, जो छोटी सी एक जबान होती है जिसको मांस कहा जाता है, मांस रहता है ना जो हमारे हालत में, देखिए आ करते तो छोटा सा मांस लटकता है, उसको छोटी जबान की कही जाती है, और लहुआत कहा जाता है उसको। हाँ तो ठीक है, छोटी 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 जबान, ठीक है, तो वहां पर वहां से आपको मुस्तकीम। अब क्या होता है पता है, गलती यहाँ पे बताऊ मैं आपको कि कौफ को भारी करने के चक्कर में तौकीम तौकीम ऐसा करते लोग, ऐसा नहीं करना, बी नेचुरल, एकदम एकदम अपने मुंह को बिल्कुल नेचुरल लग के पढ़िए। ठीक है, इहदीना सिरातल मुस्तकीम, नीम हो गया साकिन तो आपके लिप्स बंद। ठीक है, चलिए अब मैं बार बार आपको नहीं बोल रही कि आखिर आखिर में आपको या मदिया को, सब या मदिया को आपको फोर काउंट देना है वक्फन यानी रुकने की सूरत में। चलिए आगे देखते हैं आयत नंबर सेवन। सिवातल्लजीना, सी सी, अब देखिए ये तो बहुत इजी है कि सारे लेटर्स आपको भारी पढ़ने, ये कोई मुश्किल नहीं होती जब सारे लेटर्स भारी पढ़ने थे। दिक्कत कब होती है कि एक भारी एक हल्का, एक भारी एक हल्का अगर एक ही वर्ड में हो तो, ये सब भारी है। सिवातल्लजीना, जाल को टू काउंट देंगे यहाँ पर हम। अब देखिए यहाँ पर अन अमता ऐसे नहीं करना, ये क्या हो गया कलकला और ये गलत है, क्योंकि यहाँ देखिए कोई भी हर्फ कलकला हर्फ नहीं है। अन अमता एहतियात करना है आपको यहाँ पर कि जल्दी जल्दी में यहाँ पर नाउज बिल्ला आप इसको अन अमतू ना पढ़ दें, क्योंकि ग्रामेटिकली टोटली मीनिंग चेंज, कि जहां हम अल्लाह सुब्हानहु तआला को कह रहे हैं कि तूने इनाम किया, नाउज बिल्ला अगर आपने अन अम तू पढ़ दिया तो ये हो जाएगा मैंने इनाम किया, अस्तगफिरुल्लाह। ठीक है,
صراط الذين أنعمت عليهم هم عليهم علي عليهم بالكل इसको बहुत बड़ी गलती हो जाएगी عليهم नहीं इसे علي لي عليهم इस तरीके से पढ़ना है। फिर गैरी देखिए यहाँ पे सब या लीन आ रहे हैं, लई में भी या लीन है, गैरी में भी या लीन है, तो ये आपको बहुत एहतियात से पढ़ना है। गोई गोई गैन हुरूफ मुस्तालिया है, भारी करके पढ़ना है आपको गोई गोई। देखिए लीन को मैं भारी नहीं कर रही हूँ, गैन को भारी करना है। ये भी रूल अल्हम्दुलिल्लाह हम पढ़ चुके हैं, लीन के साथ अगर कोई भारी हर्फ आता है तो सिर्फ हरों से लीन जो है वो भारी पढ़ा जाएगा, और जो हरूफ मुस्तालिया है वो उसको मोटा ही पढ़ा जाएगा। तो आप इसको गोई गोई ऐसे नहीं करेंगे, बल्कि आप गैन को भारी करें या को हल्का करें। गोई रिल माग माग, आप माग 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 ऐसा कलकला नहीं करना है। غير المغضوب دعاء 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 पढ़ते वक्त क्या करना है आपको, आपकी जबान की जो करवट है, करवट मीन्स साइड, ओके, जबान की जो साइड है उसको या तो आप राइट साइड में दांतों में थोड़ा सा प्रेस करके रखिए या लेफ्ट साइड में। अभी किसी किसी का राइट साइड से निकलता है, किसी लेफ्ट साइड का, मेरा लेफ्ट साइड अगर मैं अपनी जबान की करवट को रखूँ तो बहुत अच्छे से अदा हो जाता है। डू बी, और जबान की जड़ को ऊपर उठाइए, ये भी बहुत भारी लेटर है। गैरिल मग़ज़ूबी अद, ठीक है। गैरिल मग़ज़ूबी अलैहिम, यहाँ पे भी यालिन करना है आपको, हिम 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 ऐसा नहीं करना है। वलद्दालीन लीन, और यहाँ पे आपको जो है वो लास्ट में चार काउंट देना है। और उसके बाद देखिए यहाँ पे हरूफ मद दिया, दुआत के साथ अलिफ मद दिया है, उसके बाद तशहीद आया है, तो यहाँ ये मद लाजिम होगा, आपको इसको कंपलसरी जो है वो सिक्स काउंट देना ही देना है, ठीक है। इंशाल्लाह सुभान अल्लाह व बिहमदी, सुभान अल्लाह व बिहमदिका, नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।